किचन का असली दुश्मन कोई चाकू नहीं बल्कि प्याज है। प्याज को लोग सिर्फ रुलाने वाला समझते हैं, लेकिन वही प्याज आपके गले की सबसे महंगी दवाई है। इसके लिए बस एक प्याज को छीलकर कांटे वाले चम्मच की मदद से गैस पर धीमी आंच पर अच्छे से भून लीजिए। जब यह सुनहरा हो जाए तब इसको खलबट्टे में डालकर खुरदरा कूट लीजिए और इसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब सुबह या शाम को एक एक चम्मच चाटना शुरू कर दीजिए। ये आपके गले की खराश, खांसी, जुकाम, बलगम जैसी दिक्कतें कुछ ही दिनों में ऐसे गायब कर देगा जैसे कभी था ही नहीं। तो इसे जरूर ट्राई करें। ऐसे ही घरेलू उपाय जानने के लिए हमारे पेज को फॉलो करें।